बहुत बार ऐसा लगता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आज मैं आपसे इंटरैक्ट कर रहा हूँ, कल कोई रोबोट करे या एआई करे। ऐसा ही कुछ 2019 के वक्त जब कोविड हुआ और बहुत सारे जूम कॉल्स होने लगी, कुछ लोग दे मूव टुवर्ड्स ई लर्निंग और ऐसा लगा कि ई लर्निंग विल रिप्लेस कोचेस, मेंटर्स, ट्रेनर्स, बट दैट डिडंट हैपन। और इवेंचुअली लोगों को लगा कि ई लर्निंग इज क्वाइट मंडेन। ऐसा लग रहा है टॉकिंग टू योरसेल्फ एंड यू नीड समवन टू इंटरैक्ट विद, जो कि थोड़ा सा इमोशनल हो, जो कि आपको बताए, फीडबैक दे। सो आजकल बहुत सारे सेलिब्रिटीज इंटरनेट पे आके कह रहे हैं कि एआई विल रिप्लेस मोस्ट ऑफ द जॉब्स एंड इट इंप्रूव सेल्स आल्सो। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कुछ जगह ये होगा, कुछ जगह नहीं होगा। जैसे कि आपने देखा होगा कि जब हम शॉपिंग के लिए जाते हैं तो हम सेल्फ चेकलिस्ट लेके जाते हैं, हम खुद अपना सामान सिलेक्ट करते हैं और उसके बाद वी आर सेटिस्फाइड कि हमने लिस्ट पूरी कर दी। बट दैट डजंट मीन दैट पीपल डू नॉट लाइक इंटरैक्टिंग विद ह्यूमंस। अगर ऐसा होता तो दवाई लेते हुए व्हाई डू वी टॉक टू द पर्सन हु इज सेलिंग टू अस? हम क्यों सॉर्ट जानना चाहते हैं? व्हाइल टेकिंग प्रिस्क्रिप्शन व्हाई डू वी वांट टू टॉक टू द डॉक्टर्स? और हम कई बार अपसेट भी हो जाते हैं कि डॉक्टर हमसे ज़्यादा बात करते हैं। तो मुझे लगता है कि कुछ जगह ऐसा होगा और कुछ जगह नहीं होगा। ज़्यादातर जगह ऐसा होना इसलिए लगता है क्योंकि जैसा मैंने कहा कि सेल्स और बाइंग डिसीजन जो है वो इमोशनल डिसीजन है। पीपल ऑलवेज बाय इमोशनली एंड दे जस्टिफाई इट लॉजिकली। While 64% of sales representatives have started using AI components, analytics के लिए और बाकी चीज़ों के लिए ये tools यूज होने लगे हैं। CRM, IVR ये सब आपकी सेल्स को बूस्ट कर सकते हैं। So in all, I feel that AI can augment sales representative, but will not be able to replace sales representative completely. हाँ, और एक और सवाल जो बहुत सारे लोगों के मन में आता है कि क्या करना चाहिए अगर आपका जॉब रिप्लेस एआई कर ही दे। तो मुझे लगता है एआई इज जस्ट अ टूल एंड अ फूल विद अ टूल इज स्टिल अ फूल। तो आपको समझदार बनना है, अपस्केल योरसेल्फ हाउ टू हैंडल दैट टूल। अगर आपका हाथ चाकू से कट रहा है, सो देयर इज नथिंग रॉन्ग विद दैट नाइफ, परहैप्स यू डू नॉट नो हाउ टू होल्ड इट एंड यू हैव टू फाइंड आउट द राइट साइड सो दैट यू कैन होल्ड इट एंड इट डजंट स्लिप योर हैंड। तो मेरा इतना ही कहना है, एआई आपके लिए थ्रेट नहीं है, इट्स अ टूल। जिस तरीके से कंप्यूटर्स कभी आए थे तब भी लोगों ने यही कहा था, उससे पहले जब कैलकुलेटर्स आए थे तब भी लोगों ने यही कहा था, बल्कि प्रोटेस्ट में रैलियां भी निकाली थी। सो आई एश्योर यू इट इज नॉट गोइंग टू रिप्लेस यू, इट इज जस्ट दैट टू ऑगमेंट यू, इट इज दैट टू बूस्ट योरसेल्फ।